शाम को भी यहीं मिले। ठीक है, लेकिन शाम को तो अराइवल का होगा ना? अराइवल का कहाँ पे? अराइवल का पैदल चल के जाना पड़ेगा। नहीं नहीं, अराइवल T1 में है। T1 में है? हाँ, T1। मैं फिर भी वापस चेक करके एग्जैक्टली आपको टाइम सब बताऊँगा, क्योंकि अभी बारिश हो रही है वहाँ बहुत। बेंगलोर। और फिर वो मारपीट भी हुई है, मतलब वो एक्सीडेंट हुआ वो क्रिकेट स्टेडियम का परसों। IPL टीम गई थी तो बाहर इतनी भीड़ थी, 11 लोगों की जान चली गई।